मैया रे मैया, चोर मेरी गाड़ी को चोरी करके भाग रहे हैं। आज उनके गाड़ियों को पैर से मारकर पापड़ और झापड़ बना देंगे। आइए देखते हैं कौन सी गाड़ी चोरी की है। यही गाड़ी चोरी की है, लेकिन उसे देखने से पहले बेटा मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं उसे पास कर दूंगी, लेकिन उसके लिए तुम्हें मेरा एक छोटा सा काम करना होगा। इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और अपने 5 दोस्तों के साथ शेयर करना होगा और जाते जाते कमेंट में सरस्वती मान लिख देना। इसका तो पापड़ बन गया।